हेलो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं लेनोवो लैपटॉप में SSD इंस्टॉलेशन। उसका मॉडल नंबर है लेनोवो IdeaPad गेमिंग 316IA-7। ये आप देख सकते हैं किंगस्टोन का। ये M.2 है, NV1E 1TB का NVMe का। आज हम ये लैपटॉप में इंस्टॉल करेंगे एक्स्ट्रा स्टोरेज के लिए। इसमें ऑलरेडी 500 GB कैपेसिटी है। डेटा स्टोरेज के लिए आप हम इसमें और इंस्टॉल करने वाले 1 TB का। आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर। इसमें ऑलरेडी 32 GB रैम है। हम आपको इसमें बायस में जाके बताएंगे इसका मॉडल नंबर। आप बायस में जाके मोड सेटिंग में देख सकते हैं। इसका बायस का ऑप्शन है F2। इसका मॉडल नंबर रहा IdeaPad गेमिंग 316IA-7। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर स्क्रूज रहेंगे, आपको देखना रहेगा। यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 स्क्रूज रहेंगे। उसके बाद इसके बैक साइड में भी स्क्रूज रहेंगे। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पूरे ओपन करना रहेगा। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 4 साइड के स्क्रूज लॉन्ग स्क्रू है, ये देख सकते हैं आप। और ये नीचे के जो 4 स्क्रूज रहेंगे वो शॉर्ट स्क्रूज रहेंगे, स्मॉल स्क्रूज रहेंगे। वो आपको यहाँ पर देखना है। जो स्क्रू जहाँ से निकल रहा है आपको वहाँ पर ही लगाना है स्क्रू। अब हम इसका बेस कवर निकालते हैं। इधर से थोड़ा सा पुश करते हुए ये ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका बेस कवर ओपन हो चुका है। यहाँ पर इसमें ऑलरेडी 32 GB रैम है। इसमें 16 + 16 GB रैम DDR4 3200 फ्रीक्वेंसी का इसका। अब हम इसमें इंस्टॉल करेंगे 1 TB की NVMe। आप देख सकते हैं किंगस्टोन की 1 TB NVMe यहाँ पर इंस्टॉल होगा। ये कनेक्टर है। यहाँ पर इसका एक छोटा सा स्क्रू रहेगा जो लॉकिंग का, ये आपको ओपन करना रहेगा फर्स्ट। मैं अभी ओपन कर रहा हूँ। ये ओपन हो चुका है। अभी मैं इसमें फिक्स करने वाला हूँ M.2 NVMe 1। देख सकते हैं आप, ये नॉचेस देख के आप इसमें फिक्स करना है। मैं इसमें फिक्स कर चुका हूँ। अभी इसको लॉक लगाएंगे इसका। आप इसको ये SSD को बैटरी रख के भी आप लगा सकते हैं, नहीं तो आप बैटरी रिमूव करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। छोटा काम है आपका कुछ भी फिक्सिंग का तो आप नॉर्मली लगा दे सकते हैं। अगर नहीं आपका कुछ बड़ा काम है या रैम इंस्टॉलेशन करना है, निकालना है, लगाना है, तो आपको उसके अंदर जो है बैटरी रिमूव करना पड़ेगा सेक्शन का। ये फिक्स हो चुका है। चलिए हम अभी लैपटॉप पैक करते हैं इसका वापस से। इसको बेस कवर लगाते हैं, फिक्सिंग कर देते हैं। अभी ये रहा बेस कवर, इसको फिक्स कर रहे हैं। अभी मैं इसका बेस कवर रख दिया हूँ। आप नॉर्मली यहाँ से देख सकते हैं कि गैपिंग है। आप यहाँ से लॉकिंग प्रेस करना है इसका। ये लॉक हो रहा है लैपटॉप। आप नॉर्मली प्रेस करिए, ये लॉक हो चुका है। अभी हम इसके स्क्रूस लगाएंगे। आप देख सकते हैं नॉर्मली स्क्रूस है इसके। जहाँ से निकाले स्क्रू आप वहाँ पर ही वही स्क्रू लगेगा। अगर आप छोटे की जगह बड़ा स्क्रू लगा दिए तो आपको बबल आ जाएगा पैनल पे। अभी ये 2 स्क्रू हम आखिर में लगाएंगे, इसकी पट्टी लगे बाद से। यहाँ के भी स्क्रू लगा देंगे पूरे। ये हो चुके हैं। अभी यहाँ का 4 स्क्रूस है जो स्मॉल स्क्रूस रहेंगे। हमने इसको फिक्स कर दिया है। अभी हम इसका कवर लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं ये कवर है, इसका बैक कवर। ये लॉकिंग के स्क्रूस आपको टॉप पे आना चाहिए, अप साइड में यहाँ पर लगेगा आपको। अभी हम लगाते हैं इसका कवर। नॉर्मली आपको फिक्स हो चुका है। अभी यहाँ के स्क्रूस लगाएंगे हम फर्स्ट। आप देख सकते हैं मैं यहाँ का स्क्रू लगा रहा हूँ। यहाँ का भी स्क्रू लग चुका है। अभी यहाँ के 2 लगाएंगे। आपका लैपटॉप रेडी।